वाह देखो बच्चों कितने सारे खिलौने हैं, इनको एक एक करके चला के देखते हैं। देखो स्प्रिंग वाली गाड़ी, देखो देखो देखो, ये चली, चलाओ चलाओ चलाओ, इसको चलाओ। वो हो गई, वो देखो कितनी दूर पहुंची। अब दूसरी चला के देखेंगे, वाइट कलर की गाड़ी है ये, देखो वो कितनी दूर पहुंची। अब ये पेरी वाली गाड़ी, इसको चलाते हैं। वाह देखो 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 बच्चों, वो कितनी दूर पहुंची वो गाड़ी। अब दूसरी गाड़ी चला के देखते हैं, ये जेसीबी है, इसको चला कर देखते हैं। देखो देखो बच्चों, ओ वाह पलट गई है, तो इसको सी पलट गई, वो इसको सीधा कर देते हैं, इसको आगे बढ़ा देते हैं। वाह माहौल, ओ रेसिंग कार, देखो बच्चों ये पलट गई है गाड़ी, को उठाकर दोबारा चलाते हैं बच्चों। देखो वो गई वो वहाँ गई, रह गई यहीं पे जेसीबी। देखो बच्चों जेसीबी चलाते हैं, वो रह गई यहीं पे, इसको आगे बढ़ा देते हैं। वो मिक्सर मशीन को बच्चों चलाते हैं, वो इसको आगे बढ़ा देते हैं थोड़ा सा। ओ वाह नाइस, डम मिट्टी वाला डंपर, ओ वाह नाइस, रेसिंग कार, वाह वेरी नाइस, रेसिंग कार ये भी, ओ रेड कलर की रेसिंग कार, वाह वेरी नाइस, वाह ओ एक और रेसिंग कार, वाह देखो बच्चों कितनी सारी गाड़ी हो गई यहाँ पे। ओ ये रेड कलर की रेसिंग कार, अरे वाह, ओ पलट गई, इसको सीधा कर देते हैं, सीधा कर दिया इसको, इसको आगे बढ़ा देते हैं।